दोस्तों, आपने देखी है अगली पार्ट 1 में अगली व्हील सर्विसिंग। अब बारी आती है पिछली व्हील सर्विसिंग की, तो बोलेरो की फटाफट से करते हैं पिछली व्हील सर्विसिंग। वीडियो में बने रहे, पूरी प्रोसेस के साथ वीडियो में बताने वाले हैं आपको। लाइनर ग्रीसिंग वगैरह पूरा प्रोसेस में देखने के लिए वीडियो में बने रहे। चलिए वीडियो करते हैं चालू। तो भैया ये है पिछला व्हील, ये लाइनर देख सकते हैं, ये हब है। हब के बाद आप देख सकते हैं ये हब इसका। तो पिछला व्हील भी खुल चुका है। तो इधर का व्हील खोला है और यहाँ पर देख सकते हैं लाइनर की कंडीशन। ये पूरे ब्रेक पेड पूरे ख़त्म हो चुके हैं इसके, पूरी रिपीट। और ये ड्रम देख सकते हैं आप, ड्रम में लाइनिंग देख सकते हैं, पूरी लाइन बन गई है, लाइनर पूरा घिसा गया है। कंडीशन पूरी देख सकते हैं। अब इसमें हमें लाइनर भी डालना पड़ेंगे, तो इधर लाइनर वगैरह भी डाल देते हैं। बेरिंग और गियर हब बाहर हो चुका है। तो इसके हमने डाल दिया लाइनर, देख सकते थे आप वीडियो में। अभी हमने नए लाइनर डाल दिए हैं। यहाँ पे पिछली व्हील सर्विसिंग कंप्लीट हो गई है। लाक कर देते हैं नट। एक बार पानी से लोड लेने के बाद चीनी से एक बार चेक लेना, बढ़िया है, अच्छी टाइट हो जाती है। उधर का लगाते हैं ड्रम अल्टर वगैरह करके, और फिर उधर के लाइनर डाल के करते हैं गाड़ी को ओके, टायर वगैरह कस के, और करते हैं गाड़ी कंप्लीट। तो दोस्तों, अब ये बारी आ गई है एक्सल लगाने की। बोलेरो पैसेंजर में ये एक्सल लगता है, देख सकते हैं। और लगा देते हैं एक्सल, और फटाफट से 14 नंबर बोल्ट एक्सल के कस के लोड ले लेते हैं, और उधर लाइनर डाल देते हैं। उधर लाइनर डालना बाकी है।
कंप्लीट हो गया है और लाइनर वाइनर सब नए डाल दिए हैं। और उसके बाद अब ड्रम लगाया जाएगा। तो किस प्रकार से ड्रम फिट किया जाएगा ये आपको वीडियो में बता, बने रहो कंटिन्यू वाचिंग वीडियो। तो अब लास्ट है दोस्तों, पीछे की भी लास्ट सर्विसिंग है, लाइनर वगैरह हमने कर दिए हैं और अब लगा देते ड्रम और फटाफट से कसते हैं टायर और गाड़ी ओके है, ग्रीसिंग वगैरह सब काम हो चुका है। तो इस तरीके से ड्रम फ्री जा रहा है। थोड़ा अल्टर कर दो ताकि ब्रेक एक पेडल में ब्रेक आ जाए, तो थोड़ा अल्टर की जो है नए लाइनर डालने को अल्टर थोड़ा